आराम से आराम से आराम से। अबे सालो ये क्या कर दिया, अब तो मालिक हमें छोड़ेगा नहीं। अबे फुल्लू तेरे साथ काम करने में मुझे बहुत मजा आता है। अरे मालिक मैं कारीगर ही इतना अच्छा हूँ। अबे साली ये क्या कर रहा है, तुझे यहाँ से ईंट लाने के लिए किसने बोला? सारा काम खराब कर दिया। हाँ और पीछे और पीछे और पीछे और बस रुक जा सबे साले पूरी दीवार गिरा दी तूने। एक काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई गलती नहीं होगी। अबे हरामखोरो पकड़ो चैनल पकड़ो सब्सक्राइब पकड़ो। करो। अब तो पक्का मालिक नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा, नीचे आ जा। भाई ये क्या मजा आ गया। अरे हरामखोर मेरी उंगलियों का तो भरता बन गया। भाई सब्सक्राइब करो यार। चलो ना पापा, तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे हो।